यहाँ से बात करें, साइज नहीं देख रहा बड़े छोटे भी पड़े हैं। छोटे का यार भाई, साइज देखो ना। पहले यही वाले देखे थे मैंने। ये इसो ना संतोष भाई, ईयर लेयरिंग बोलते थे, दिख रहा है आपको? हाँ। तो ये क्या कर रखा है इनने, यहाँ पे मॉस लगा रखी है और यहाँ पे कट मार रखा है बीच में। और ये क्या होगा, ये नीचे यहाँ पे से अब जड़ छोड़ देगा, रूट। तो अब ये नया प्लांट निकल जाएगा इससे, अच्छी क्वालिटी का। हाँ, जो दो उस पर करके, दो इस पर करके। ये भी है घेरा इधर। हाँ? एक ही है। मेरे को लग रहा है पहले पहले तो